ओम साईं राम। मैं खुश हूँ कि कोई मेरी बात तो करता है। बुरा कहता है तो क्या हुआ, वो याद तो करता है। कौन कहता है कि नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलता। कौन कहता है कि नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलता। नहीं, बस एक चोट की जरूरत है। अगर उंगली पे लगी तो सिग्नेचर बदल जाता है। बस एक चोट की जरूरत है। अगर उंगली पे लगी तो सिग्नेचर बदल जाता है और दिल पे लगी तो नेचर बदल जाता है। ओम साईं राम। क्या हो गया?